फ्रेंड्स ये सेकंड स्टेप है। फर्स्ट स्टेप में गाड़ी ने लिया नहीं था, अपना प्रोग्राम ले रही थी बट अपने को प्रेस करके रखना पड़ रहा था। अब ये सेकंड स्टेप ऑटो लिया है उसने और प्रोसेस चल रही है। स्मोक भी जिस गाड़ी में रहता है ना, उसमें भी ये कंप्लेंट्स होती है, तो थोड़ा सा सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम। अभी अपने गाड़ी में स्मोक भी नहीं है। अभी ये 10 से 15 मिनट भी चलती है, 25 मिनट भी चल सकती है और इससे माइलेज और गाड़ी चलाने में थोड़ी सी अच्छी चलती है गाड़ी। आपको लैपटॉप को अच्छी तरह से चार्ज करके रखना है। मैंने तो अभी ये चार्जर लगाया गाड़ी के अंदर ही लैपटॉप का, क्योंकि ये प्रोसेस बंद नहीं होनी चाहिए बीच में, नहीं तो फिर प्रोसेस आपका फेल हो जाएगा।